आज 12-15 साल के शौक थे पूरा हुआ काबर ये गरी माता राम के जब गाना गावा में पैड बजावन गुड़िया हाथ ते कर लेकर तीर गाय बजा में बड़े सौभाग्य के भले को तोरे उम्र के बाकी तोड़ तीर सीखे के लिए दाई तीर सीखे के लिए माने लेकर तीर सीखे के लिए है ना और धीरे धीरे इसमें पीलूराम भैया वो लोग को टेको कनौजे और परम सम्मानीय आदरणीय राजकुमार यादव जी आप दोनों की तरफ से 51 रुपए के श्रद्धा सुमन हृदय से साधुवाद सादर प्रणाम सादर नमन। और आप हो भाई मंच में आप हैं तो हम हैं नहीं तो घर में रहते हैं ऐसा कोई बात नहीं। ये हमारे मंच और पीलूराम भैया कोई दूसर नो है एक साथ हम गाय बजा सीखे हैं और एक रीति गाय बजा सीखो तो ये भावनात्मक आप बढ़िया से रखो काबर सबके मन। और मैं बहुत बहुत धन्यवाद आभार व्यक्त करूँ मैं पीलूराम वर्मा जी का और हमारे गायिका बहनी तौंदा लक्ष्मी वर्मा जी का साथ साथ आदरणीय परम सम्मानीय हमारे क्षेत्र के बादशाह अलाउंसमेंट के नाम में परम सम्मानीय बड़े भैया रामदास मानिकपुरी जी कि आप लोग मंच की काबिलियत समझो। सबसे बड़े मन अपना मंच है मैं भी मानता हूँ बाकी मंच भी पीलूराम वर्मा जी हम रात भर के लिए भैया ने समर्पित करें वो मंच में गाय बजा बड़े सौभाग्य की बात है। तो आओ तो कमी थे गोठिया को सुना